फिर एक दिन ऐसा आएगा, आंखों के दिए बुझ जाएंगे, हाथों के कमल कुमलाएंगे और बरगे जबां से नुतक को सदा की हर तितली उड़ जाएगी। एक काले समंदर की तह में, एक काले समंदर की तह में कलियों की तरह से खिलती हुई, फूलों की तरह से हंसती हुई सारी शक्लें खो जाएंगी। खून की गर्दिश, दिल की धड़कन, सब रागिनियां सो जाएंगी और एक नीली फजा की मखमल पर हंसती हुई हीरे की कनी, ये मेरी जन्नत, मेरी जमी, इसकी सुबहें, इसकी शामें, बेजाने हुए, बेसमझे हुए एक मुश्ते गुबारे इंसान पर शबनम की तरह रो जाएंगी। हर चीज उठाती जाएगी यादों के हसीन बुतखाने से, हर चीज भुला दी जाएगी, फिर कोई नहीं ये पूछेगा सरदार कहाँ है महफिल में, फिर कोई नहीं ये पूछेगा सरदार कहाँ है महफिल में, लेकिन मैं यहाँ फिर आऊंगा, लेकिन मैं यहाँ फिर आऊंगा, बच्चों के दहन से बोलूंगा, चिड़ियों की जबां से गाऊंगा, जब बीज हंसेंगे धरती में और कोपले अपनी उंगली से मिट्टी की तहों को छेड़ेंगी, मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आंखें फिर खोलूंगा। जब बीज हंसेंगे धरती में और कोपले अपनी उंगली से मिट्टी की तहों को छेड़ेंगी, मैं पत्ती पत्ती कली कली अपनी आंखें फिर खोलूंगा, सरसब्ज हथेली पर लेकर शबनम के कतरे तोलूंगा, मैं रंग हिना आहंग गजल अंदाज सुखन बन जाऊंगा, मैं रंग हिना आहंग गजल अंदाज सुखन बन जाऊंगा, रुखसारे उरूसे नौ की तरह हर आंचल से छन जाऊंगा, जाड़ों की हवाएं दामन में जब फसले खिजा को लाएंगी, जाड़ों की हवाएं दामन में जब फसले खिजा को लाएंगी, रह रो के जवां कदमों के तले सूखे हुए पत्तों से मेरे हंसने की सदाएं आएंगी, धरती की सुनहरी सब नदियां, आकाश की नीली सब झीलें हस्ती से मेरी भर जाएंगी और सारा जमाना देखेगा हर किस्सा मेरा अफसाना है, और सारा जमाना देखेगा हर किस्सा मेरा अफसाना है, हर आशिक है सरदार यहाँ हर माशू का सुल्ताना है, हर आशिक है सरदार यहाँ हर माशू का सुल्ताना है, मैं एक गुरेजा लम्हा हूँ अय्याम के अफसों खाने में, मैं एक गुरेजा लम्हा हूँ अय्याम के अफसों खाने में, मैं एक तड़पता कतरा हूँ मसरूफ सफर जो रहता है माजी की सुराही के दिल से मुस्तकबिल के पैमाने में, मैं एक तड़पता कतरा हूँ मसरूफ सफर जो रहता है माजी की सुराही के दिल से मुस्तकबिल के पैमाने में, मैं सोता हूँ और जागता हूँ, मैं जाग के फिर सो जाता हूँ, मैं सोता हूँ और जागता हूँ, मैं जाग के फिर सो जाता हूँ, सदियों का पुराना खेल है ये, मैं मर के अमर हो जाता हूँ, मैं मर के अमर हो जाता हूँ। अली सरदार जाफरी साहब की नज़्म मेरा सफ़र अभी मैंने प्रस्तुत की। सरदार हमारी पिछली पीढ़ी के उन नुमाइंदा शायरों में से हैं जिन्होंने साहित्य और पत्रकारिता के लिए काफ़ी योगदान दिया। यूं कहूं कि कई सितारों को मैं जानता हूं बचपन से, कहीं भी जाऊं मेरे साथ साथ चलते हैं। सरदार के साथ भी ऐसा ही है। ये नज़्म उनकी उन कविताओं में से है जो नौजवानी के दिनों से ही मेरी हमसफ़र रही हैं। बहुत कुछ भूल चुका हूँ, कुछ कुछ भूल रहा हूँ, लेकिन ये अभी भी नहीं भूलती। सरदार उन अदीबों में से भी हैं जिनका साहित्य ज़रूर ज़रूर पढ़ा जाना चाहिए। आप उन्हें ज़रूर पढ़िए और मैं भवेश दिलशाद जल्द ही किसी और अजीज़ शायर की किसी और अजीज़ रचना के साथ हाजिर होता हूँ। शुक्रिया।